सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों हमारे चैनल को और आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को कीजिए प्रेस। वेलकम बैक दोस्तों, स्वागत है फिर से एक बार आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों ये हीरो की पैशन प्रो और आज दोस्तों हम इसका टाइमिंग चेन जो है वो न्यू इसमें डालने वाले हैं। और इसमें दोस्तों टाइमिंग चेन की बहुत साउंड आ रही है, बहुत इरिटेट हो रहा है चलाते टाइम। तो दोस्तों ये नॉइज़ हमें ख़त्म करना है। तो सबसे पहले मैं पूरा जो है वो खोल लेता हूँ और फिर क्या कैसे खोलना है, क्या कैसे जोड़ना है तो मैं आपको सब जोड़ते वक्त बताऊँगा। पहले फटाफट से सारे जो नट्स है 8 mm के वो खोल लेने हैं। तो फटाफट से मैं खोल के देख सकते हैं सब कुछ मैंने ओपन कर लिया है। अभी ये जो टाइमिंग चेन के जो दोस्तों नट्स है 8 mm के, इसे मैं बाहर ले लेता हूँ। तो दोस्तों कुछ इस टाइप का बोल्ट होता है, ये देखिए छोटा होता है दोस्तों, ये पहचान में आ जाता है। अभी सभी जो बोल्ट्स है वो मैंने एक साथ किए हैं, सारे जो नट बोल्ट्स है वो एक साथ किए हैं। तो दोस्तों फटाफट से इसे मैं निकाल लेता हूँ। अभी दोस्तों ये जो हमारी चक्री है ये बाहर आ जाएगी, इसे हमें स्क्रू ड्राइवर से इस तरह से ऐसे बस ये आ गए। और अभी इसे यहाँ से ऐसे छुड़ा लेना है, ये देखिए, ये देखिए दोस्तों ये बाहर आ गई। अभी जो हमारी चेन है उसे हमें निकालना है दोस्तों, ये देखिए यहाँ से ऐसे इस तरह से थोड़ा थोड़ा कर। और ये जो दोस्तों रोलर है, ये रोलर को भी हमें बाहर ले लेना है। दोस्तों ये रोलर थोड़ा टाइट जाएगा, आप चाहे तो आगे से भी निकाल सकते हैं, लेकिन दोस्तों मुझे ये चेंज ही करना है इसलिए मैं यहाँ से इससे निकाल रहा हूँ। तो दोस्तों ये जो है वो बाहर आ चुका है, ये देखिए। अभी दोस्तों ये चेन जो है वो बाहर आ जाएगी। ये दोस्तों हमारी टाइमिंग चेन बाहर आ चुकी है। अभी दोस्तों लगभग मैंने सारा कुछ निकाल लिया है। तो अभी इतना सब कुछ मैंने क्लीन कर लिया है। और दोस्तों ये है हमारा न्यू टाइमिंग चेन किट। इसकी दोस्तों MRP आप देख सकते हैं 470 रुपीज़, 470 रुपये का किट है दोस्तों पूरा के पूरा। तो ये सारे पार्ट्स इसमें के लगेंगे। बस ये जो आपको व्हील दिख रहा है जो कि लगता है यहाँ पे, ये दोस्तों ऑयल पम्प की गरारी है। इसे दोस्तों हमें चेंज करने के लिए क्लच साइड पूरा ओपन करके फुल इंजन डाउन करना पड़ता है और एक स्पेशल टूल आता है उससे वो हो जाता है, लेकिन दोस्तों वो अभी अवेलेबल नहीं है और इसे चेंज करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती पहली बात, क्योंकि दोस्तों उसका कोई टेंशन नहीं है वैसा। तो ये आपको चेंज नहीं करना, बाकी सब जो है वो चेंज होगा दोस्तों। सारे रोलर्स लगेंगे, टाइमिंग चेन और उसकी स्प्रिंग। तो फटाफट से इसे मैं खोल लेता हूँ। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे टाइमिंग जो है वो मैंने पहले से सेट करके रखा हुआ है वॉल का, ये देखिए। आपको इस पोजीशन में रखना है, फिर भी मैं आपको चढ़ाते वक्त दिखाऊंगा एक बार। और पहले इसे ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये रही मेरी चेन। सबसे पहले चेन को इसके अंदर डाल लेते हैं फटाफट से। तो दोस्तों चेन मैं ऊपर की तरफ से नीचे डालूँगा, मैं आपको डाल के दिखाता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं ये चेन जो है वो मैंने अंदर से इसे यहाँ पे ले लिया है, ये देखिए यहाँ पे आ चुकी है। अभी दोस्तों बारी है हमारे इस रबर की। तो दोस्तों इस रबर में ऐसा कुछ नहीं, इसे ऐसा डालिए या ऐसा डालिए कोई इशू नहीं, लेकिन दोस्तों सबसे बेटर है कि इस पर जो नाम है वो अपनी साइड रहे, बाकी का अंदर के साइड। तो दोस्तों इसे ऐसे उठा लेंगे और इसे यहाँ से इसे बीच में से इसे छोड़ना है। तो दोस्तों ये देखिए ये बोल्ट मैंने लगा दिया है। अभी मैं दोस्तों इसे फटाक से टाइट करके ले लेता हूँ। तो दोस्तों ये यहाँ पे टाइट हो चुका है। अब बारी है हमारे ऊपर वाले व्हील की। तो दोस्तों उससे पहले जो है वो मुझे टाइमिंग सेट करके लेना है। तो दोस्तों टाइमिंग कैसे सेट करते हैं मैं आपको बताता हूँ। और दोस्तों अगर आपको टाइमिंग सेट करने में कोई परेशानी है तो दोस्तों आप सीधा सिंपल एक काम कर सकते हैं, स्पार्क प्लग बाहर निकालना है और इसे दोस्तों यहाँ से ऑपरेट करना है इस तरह से,
जैसे ही दोस्तों पिस्टन टॉप में आ जाएगा उसके TDC लाइन में, तो दोस्तों हमारा जो टाइमिंग है वो अपने आप सेट हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों जब पिस्टन ऊपर आता है तभी जो हमारा टाइमिंग है वो सेट होता है। तो दोस्तों ये देखिए, ये जो हमारा ये जो पिन है दोस्तों, ये पिन जो है वो सीधी लेवल बाय लेवल इस पोजीशन में आनी चाहिए, इस तरह से। और एक बार ऐसा चेक करने के लिए हम चलते हैं स्पार्क प्लग की ओर। मैं दिखाता हूँ आपको पिस्टन टॉप में है या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे अंदर में पिस्टन ऊपर आ चुका है। अभी दोस्तों आपको नाइट का टाइम है और दोस्तों पिस्टन भी काला है दोस्तों इसका, तो अभी आपको दिखेगा नहीं। फिर भी दोस्तों हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। आपको स्क्रू ड्राइवर लेना है दोस्तों और इसके अंदर डालना है। हटिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, ये स्क्रू ड्राइवर अंदर नहीं जा रहा है, इसका मतलब पिस्टन हमारा टॉप पे है। अभी दोस्तों मैं वहाँ से टाइमिंग गलत सेट कर देता हूँ, ये स्क्रू ड्राइवर अंदर चला जाएगा। यहाँ से घुमा दिया। अभी ये देखिए, अभी दोस्तों जब भी जो है स्क्रू ड्राइवर इतना ही जा रहा था, अभी ये देखिए पूरा नीचे तक जा रहा है। तो दोस्तों इस तरह से हमें टाइमिंग को चेक कर लेना चाहिए एक बार। तो पहले ही था वैसा मैं टाइमिंग सेट कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसा मेरा टाइमिंग था मैंने आपको बताया था, इस पोजीशन में ये देखिए ट्यूब पर आ गया। अगर और भी आपको डाउट आ रहा है कि आपका टाइमिंग गलत है या नहीं, तो दोस्तों इससे आपको ऐसे लगाना है, ये नट खोलना है और फिर आपको समझेगा। यहाँ पे T दिख रहा है मतलब आपका टाइमिंग सही है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें एक डॉट बना हुआ है यहाँ पे, ये देखिए। ये जो डॉट है वो आपको सीधा सेम रखना है। तो मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। यहाँ का ये जो नट होता है दोस्तों 8 mm का, उसे मुझे टाइट कर देना है। ये देखिए दोस्तों स्पेशल नट आती है इसके, मैंने आपको जब भी बताया था। तो दोस्तों फटाफट से ये नट जो है टाइट कर लेता हूँ, फिर आपको आगे की प्रोसेसिंग बताता हूँ। अब बारी है इस रबर की। ये रबर को ध्यान से देखिए दोस्तों, ये कैसा होता है। इसमें भी दोस्तों सेम, कहीं से भी डालो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन दोस्तों ये जो नाम है वो अपने तरफ से टेंशन दिए रखता है ताकि टाइमिंग चेन हमारी लूज़ ना हो। ये देखिए दोस्तों बस इसका इतना ही काम है। तो दोस्तों अभी हमारा हमारी टाइमिंग चेन लगा के दोस्तों हो चुकी है। अभी दोस्तों सिर्फ फटाफट से बाकी का सब कुछ जो है वो चढ़ा लेता हूँ और फिर आपको आगे का बताता हूँ और आगे क्या है इसमें इम्पोर्टेंट है। अभी कुछ नहीं दोस्तों, सिर्फ हमें मैग्नेट लगाना है, मैग्नेट का कवर पैकिंग वगैरह सब लगाना है। तो पहले फटाफट से इसका ऑयल सील वगैरह लगा लेता हूँ और फिर आपको फाइनल में बताता हूँ। तो दोस्तों ये रही हमारी न्यू ओरिंग जो कि बैठेगी यहाँ पे। दोस्तों कुछ इस तरह से ये बैठ गई। अभी दोस्तों ये ऑयल सील दोस्तों यहाँ पे उल्टा लगता है इस तरह से। तो दोस्तों ये जो ऑयल सील है वो यहाँ पे थोड़ा हमें बॉन्ड या फिर ग्रीस लगा लेना है। तो मैं दोस्तों यहाँ पे बॉन्ड का यूज़ करूँगा ताकि दोस्तों ये पहले से ही लीक था और पहले किसी ने ग्रीस लगा के इसे चेंज भी किया था लेकिन वो सक्सेस हुआ नहीं। तो उससे बेटर है मैं यहाँ पे बॉन्ड लगा दूँ। फटाफट से यहाँ पे बॉन्ड लगा लेता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए इसे मैंने बॉन्ड लगा दिया है। अभी दोस्तों सिंपली हमें यहाँ पे इसे ऐसे प्रेस करना है। ये देखिए ये अपनी जगह पे चला गया। ये देखिए ये बैठ गया प्रॉपर। और अब जो दोस्तों ये जो यहाँ पे से भी दोस्तों लीकेज की प्रॉब्लम होती है तो उसे हम नहीं रखेंगे, उसे भी दोस्तों हम चेंज कर देंगे। और ये जो दोस्तों 2 रबर आते हैं, ये देखिए बहुत दिखने में दोस्तों बहुत छोटे हैं लेकिन दोस्तों ये शायद आपको बहुत बड़े काम को लगा सकते हैं। तो इसे कहाँ पे लगाना है वो मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए यहाँ पे
यहाँ पे दोस्तों इस तरह से लगते हैं दोस्तों। और यहाँ पे एक ये दोस्तों नहीं रहेगी, फिर भी दोस्तों आपकी लीकेज की प्रॉब्लम जो है वो चालू करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों ये क्रिएट करते हैं। और अभी जो दोस्तों ये जो बॉन्ड है थोड़ा सा मैं यहाँ पे ऐसे ले लूँगा। ये दोस्तों न्यू है, मैंने आपके सामने दोस्तों डाली है ओरिंग। लेकिन दोस्तों कभी कभी क्या होता है, जब हम इसे प्रेस करते हैं तो ये कट जाती है। इसका रबर दोस्तों बहुत नाजुक होता है, ये देखिए दोस्तों बहुत नाजुक होता है ये। तो उससे बेटर है कि हम इस तरह से इसे बॉन्ड का यूज़ करें। ये देखिए दोस्तों ये अब गया, पूरे चारों तरफ से मैंने इसे लगा दी। अब बारी है दोस्तों इसके फिटिंग की। तो इसे दोस्तों कुछ इस तरह से फिट करना है कि ये जो 2 होल्स है ये यहाँ पे आ जाए। तो दोस्तों अब बारी है हमारे ये गियर की। तो दोस्तों ये इस तरीके से इसमें लग जाएगी। इसे दोस्तों बहुत सावधानी पूर्वक डालना है। ये देखिए यहाँ पे दोस्तों ये ऑयल सील कट होने की बहुत ज़्यादा रिस्क होती है दोस्तों। और उसके बाद इसे यहाँ पे दोस्तों ये देखिए ये बैठ गया अपनी जगह पे सेट। और दोस्तों अभी यहाँ पे एक लॉक आता है और एक यहाँ पे लॉक आता है। दोस्तों पहले नीचे का हम लॉक लगा लेंगे। तो दोस्तों ये जो रोलर्स है इन्हें दोस्तों मैं इसे ग्रीस लगा ले रहा हूँ। और अभी दोस्तों मैं इसे लगा डालूँगा। अभी दोस्तों इसके ऊपर एक वॉशर आता है, ये देखिए। और इसके ऊपर एक 14 नंबर नट। तो इतना सब कुछ लगाने के बाद अब बारी है हमारे मैग्नेट कवर की। दोस्तों इसी में से अब जो बोल्ट्स है 8 mm के वो मैं लगा लेता हूँ। और यहाँ पे बस आपको इसका ध्यान रखना है कि ये जो न्यूट्रल का प्रेस स्विच होता है यहाँ पे दोस्तों आपको इसे ऐसे लगा देना है। दोस्तों ये लग गया। अभी आपकी न्यूट्रल की लाइट जलेगी, वरना दोस्तों लाइट नहीं जलेगी। और ये जो दोस्तों कॉइल की जो वायरिंग आती है यहाँ पे ऊपर में, इसे भी दोस्तों लगा देंगे। तो दोस्तों ये देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों पूरा सब कुछ फिक्स हो गया है। यहाँ पे दोस्तों वायर कॉइल के भी लग गए। अब बारी है दोस्तों हमारे इस वाले की पार्ट की। थोड़ा सा दोस्तों मैं यहाँ पे बॉन्ड यूज़ करूँगा, यूज़ कर सकते हैं। अभी दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे एक ना खाँच बनी हुई है। यहाँ पे ज़रा कैमरा लाओ, ये देखिए दोस्तों इस खाँच में ये होल मैच हो जाना चाहिए इस तरह से। अभी दोस्तों इसका एक लंबा जो बोल्ट आता है 10 mm का, इसे दोस्तों एक वॉशर होता है, इसे दोस्तों उस तरफ से हमें टाइट करना है। तो दोस्तों इसे टाइट करके ले लेता हूँ। अब सब कुछ मेरा फिट हो गया है, सब कुछ मैंने आपको दिखा भी दिया है। बस अभी गाड़ी में ऑयल डालना है और मुझे स्टार्ट करनी है। तो फटाफट से दोस्तों इसमें ऑयल भी सब डाल के लेते हैं और फाइनली आपको स्टार्ट होने के बाद बताऊंगा इसकी आवाज़ जो है। दोस्तों फाइनली जो है सब कुछ मेरा रेडी हो चुका है। इंजन में दोस्तों ऑयल भी जा चुका है। अब मैं इसे स्टार्ट करता हूँ, देखेंगे इसका फायरिंग कैसा है। दोस्तों हमारी जो बाइक है वो रेडी हो चुकी है।
दोस्तों हमारा जो काम है वो परफेक्टली हो चुका है। अभी दोस्तों टाइमिंग चेन का आवाज़ तो ख़त्म हो चुका है। बस नॉर्मल दोस्तों ये हमारे जो वॉल है टैपेट का साउंड है एकदम नॉर्मल है दोस्तों। तो वो नेक्स्ट टाइम हम सेट करेंगे, तो दोस्तों उसका भी वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा। हम दोस्तों गेज वगैरह का यूज़ नहीं करते, क्योंकि दोस्तों गेज का भी यूज़ करके वॉल अगर बजने हो तो दोस्तों बजते ही है। तो दोस्तों उससे बेटर है कि आप हम हमारे अनुभव के हिसाब से दोस्तों करें। तो कैसे करते हो मैं आपको नेक्स्ट टाइम बताऊंगा। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।